हाय दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं रेयर का चेन स्प्रोकेट का जो प्ले होता है ना, जो आप जैसे ही आप गियर डालते हैं तो कटक देने साउंड आता है एंड जैसे ही आप उसको हिलाते हैं तो एक प्ले जो है बनता है। उसको किस तरह से रिमूव करते हैं एंड इससे जो है आपके चेन और स्प्रोकेट दोनों की ही लाइफ अच्छी होती है। तो किस तरह से करते हैं चलिए वो जानते हैं। तो दोस्तों, चेन का स्प्रोकेट का प्ले निकालने के लिए हमको 24 नंबर का ये पाना चाहिए, जिसके लिए हमको व्हील ओपन करना पड़ेगा एंड स्क्रू ड्राइवर चाहिए एंड इससे आप जो व्हील ओपन कर सकते हैं। एंड व्हील ओपन घर में कैसे कर सकते हैं, अगर आपको जानना है तो एक डेडिकेटेड वीडियो बना सकता हूँ। कमेंट सेक्शन में लिखिए इस चीज़ को, तो एक कंप्लीट वीडियो व्हील रिमूवर पे बनाया जाएगा। तो दोस्तों, व्हील जो है रिमूव हो चुका है एंड दोस्तों जो मेन प्ले बन रहा है ना, वो इस रबर पार्ट की वजह से बनता है। ये जो पैकिंग लगाई जाती है, रबर पैकिंग, इसके वजह से जो है प्ले बनता है। एंड ओवर अ पीरियड टाइम जैसे जैसे आप स्टार्टिंग में लेंगे तो प्ले नहीं बनेगा, बाद में ये प्ले जो है बनना शुरू करता है। तो हम यहाँ पे जो है रबर पैकिंग बीच में लगाने वाले हैं एंड रबर पैकिंग लगाने वाले हैं, जिससे कि ये प्ले ना बने। तो किस तरह से लगाते हैं वो देखिए। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं चारों कोनों में जो है मैंने रबर लगा दिया है, जिससे कि थोड़ा टाइटनेस बना रहेगा। एंड रबर लगाने के पीछे एक ही कॉन्सेप्ट था कि थोड़ा शॉक ऑब्जर्वर का भी काम करे। इसमें आप ना ही कार्डबोर्ड यूज़ करिए, ना ही कोई प्लास्टिक यूज़ करिए, सिर्फ और सिर्फ रबर यूज़ करिएगा, ताकि एक जो है सस्पेंशन जो है रबर का बना रहे एंड पूरा हार्ड पैकिंग भी ना हो। एकदम ही हार्ड भी नहीं होना चाहिए, एकदम लूज भी नहीं होना चाहिए। अगर लूज रहेगा तो गियर की आवाज़ और स्प्रोकेट की लाइफ, चेन की लाइफ रिड्यूस होती है। एंड एकदम ही हार्ड होगा तो फिर आपका जो झटके लेके जो अगर ये जो ऊपर जो असेंबली है वो भी ब्रेक हो सकती है। तो इससे बेटर है कि रबर यहाँ पे यूज़ करिए एंड आप जो ये जो प्ले है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो आप जल्दी से इसको फिट करता हूँ एंड उसके बाद जो है देखते हैं ये एक्चुअल में वर्क कर रहा है या नहीं। तो दोस्तों, व्हील जो है दोबारा फिट कर दिया गया है। अब देखते हैं प्ले हो रहा है नहीं हो रहा है। तो आप देखते हैं हल्का माइनर प्ले है और इतना प्ले रहना चाहिए। एकदम ही जो है लूज भी नहीं होना चाहिए, एकदम ही टाइट भी नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने आपको कहा, या मैंने अभी गियर में डाला हुआ है ताकि आपको अच्छे से समझा पाऊँ कि जो प्ले है वो हल्का माइनर जो है हो रहा है एंड इतना प्ले होना चाहिए। तो अगर आपकी बाइक में एक बार आप स्प्रोकेट को देख लीजिएगा, अगर आपका डिस्क ब्रेक है या ड्रम ब्रेक है, ज़्यादा प्ले तो नहीं हो रहा। अगर प्ले हो रहा है तो ये प्रोसेस से आप जो है प्ले को रिमूव कर सकते हैं। टू ईजी प्रोसेस है, आप घर में भी कर सकते हैं, मैकेनिक से भी करवा सकते हैं, बट वहाँ पर रबर पार्ट ही लगवाइएगा, ट्यूब के पार्ट ही लगाइएगा। दूसरा कोई और दूसरा जुगाड़ मत करिएगा। वहाँ प्लास्टिक नहीं, पेपर नहीं, कार्डबोर्ड नहीं, ऐसा कुछ भी वहाँ फिट मत करिएगा। रबर करेंगे तो ड्यूरेबल भी रहेगा और साथ ही साथ आपको एक अच्छा सस्पेंशन भी देगा। और ये जो प्ले का प्रॉब्लम है वो प्ले का प्रॉब्लम भी आप रिमूव कर सकते हैं। आप रबर पैकिंग भी चेंज कर सकते हैं, और जो पैकिंग आती है रबर की वो भी चेंज कर सकते हैं, वो भी टेम्परेरीली जो है आपका ये प्रॉब्लम फिक्स कर देगा। आई होप आपको सोल्यूशन मिल चुका होगा। तो यहाँ वीडियो को एंड करते हैं। बाय।